अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको फ्रेट ट्रेन का व्लॉग बना के दिखा रहे हैं। ये गाड़ी आ रही है, ट्रैवलिंग करते हुए मुल्तान से डिपार्चर हुई है। इसके पीछे एक और फ्रेट ट्रेन है, उसका भी व्लॉग बना के दिखाएंगे। ये देखें दोस्तों, आ गई है। दोस्तों इसको HGMU 30 लीड कर रहा है फ्रेट ट्रेन को, और ये आ रही है स्लोली। इसके पीछे एक और इंडिकेशन आ गई है गाड़ी की, देखते हैं क्या होता है। ये दोस्तों एक तेल वाली गाड़ी है,